सबसे ज़्यादा जो पसंद कर रहे हैं अभी चिकन में जो है वो चिकन चीज़ मलाई बोटी नान, वो सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। और साथ तंदूरी पिज़्ज़ा, जिसको चिकन चीज़ पिज़्ज़ा नान भी कहते हैं। अच्छा। इसमें हमारी ख़ास बात ये है कि इसकी जो ब्रेड तैयार की जाती है वो टोटली हम जो है वो फ़ाइन की तैयार करते हैं, और उसके अंदर दूध, मलाई और इसके अलावा मुख्तलिफ़ अंडे, दीगर चीज़ें ऐड करके उसको स्पेशल ऐसे तैयार किया जाता है कि वो एक हाइजीनिक फूड बन जाता है, जो कि खाने के लिए भी आप अगर वो नान खाएँगे तो ऐसे है जैसे आप कोई जो है ना वो मलाई खा रहे हैं या खोया खा रहे हैं।